नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट विश्राम। आप सबका हमारे चैनल में स्वागत करता हूं। कुछ देर में आपको लगेगा कि फालतू वीडियो है, पर यकीन करें यह हमारे चैनल का पहला वीडियो है, इसलिए क्वालिटी में आपको अच्छा नहीं मिलेगा, मगर फिर भी हमें सपोर्ट और क्वालिटी सुधार के लिए प्रोत्साहित करने के लिए देख लीजिए, हमें अच्छा लगेगा। यह वीडियो थोड़ा नॉइजी हो गया है क्योंकि यह वर्कशॉप है, साथ में और भी कई सारे काम चल रहे हैं और आपको तरह तरह की आवाज़ भी सुनाई देंगी। और हमने ये नेचुरल साउंड को इसलिए नहीं हटाया ताकि आपको प्रेजेंट वाली फीलिंग मिले। इसलिए इन सारे साउंड को हमने एडिट नहीं किया है। वीडियो थोड़ी लंबी है, चूँकि हम एक्सीडेंटल गाड़ी की रिपेयरिंग कर रहे हैं तो इसमें आपको डिसमेंटलिंग और रीबिल्डिंग का पूरा प्रोसेस देखने को मिलेगा। हो सके कि कोई फुटेज छूट गई हो क्योंकि हमारा पहला वीडियो है, पूरे फुटेज आपको सही से ना मिले हमें बताइए, हम अपनी वीडियोग्राफी में सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे। ओह, मैं टेक्नीशियन की पहचान बताना तो भूल ही गया। टेक्नीशियन का नाम है मिथिलेश और साथ में कुलदीप उनको असिस्ट कर रहे हैं।
फाइनली डिसमेंटल का काम पूरा हो रहा है और मिथिलेश कुमार किसी कारणवश से इस प्रोजेक्ट में आगे काम नहीं करेंगे, तो आगे का रिबिल्डिंग का प्रोसेस मुकेश राम करेंगे। फाइनली गाड़ी का डिसमेंटलिंग कंप्लीटेड। इस गाड़ी का फ्रंट बॉडी के पार्ट्स टूटे हुए थे, जिन्हें अब बदलकर नया पार्ट्स लगाया जा रहा है।
हमें भी लग रहा है कि कुछ कुछ फुटेज मिसिंग है, और जो शॉट्स हमने लिए हैं वो भी और बेहतर हो सकते थे। नेक्स्ट टाइम और भी बेहतर करेंगे। नेक्स्ट टाइम इससे और बेहतर करने की कोशिश करेंगे। लाइट ना रखें, मेरा लाइट इसका लाइट लगा रखें, उसी से प्लस होगा। मोबाइल का बैटरी जा रहा है। अब तो खाली हैंड समझ आता है। हैंड में कहा है बंद फैक्ट्री है, इसका तो थोड़ी फैक्ट्री बस बंद का फैक्ट्री है।
ये तो राशि था चार्ज भी करेंगे 20 मिनट में वीडियो चार्ज भी करूँगा गाड़ी ओके बाबा बाबा देखो चेक कर पूरा मेरे मार लूंगा चल मुझे सही सुना इसका मौका हाँ फाइनली इस गाड़ी का काम ख़त्म हो रहा है। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है तो प्लीज़ हमें लाइक और हो सके तो कमेंट करके बताइए वीडियो कैसी लगी, और अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आगे भी ऐसे ही वीडियो चैनल पे आती रहेंगी। धन्यवाद। व्हीकल को अच्छे से वॉश करके कस्टमर को डिलीवर की जाएगी।